इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर आपके मोबाइल में कीबोर्ड काम नहीं कर रहा है, आपके मोबाइल में कीबोर्ड वर्क नहीं कर रहा है, तो फिर इसका क्या सॉल्यूशन है ये हम आपको बताने वाले हैं। तो इस वीडियो को आप शुरू से लास्ट तक देखते रहिए। देखिए, आप अपने मोबाइल में जब कुछ भी टाइप कर रहे हैं तो यहाँ पे आपके कीबोर्ड काम नहीं कर रहा है, तो फिर इसका क्या सॉल्यूशन है ये हम आपको बताने वाले हैं। तो देखिए, आपको करना क्या है, सिंपली आपको चले जाना है अपने मोबाइल के सेटिंग्स में। और सेटिंग्स में जब जाएंगे तो सेटिंग्स में जाने के बाद आपको चले जाना है अपने मोबाइल में। यहाँ पे देखने को मिल जाता है एडिशनल सेटिंग्स, तो आपको एडिशनल सेटिंग्स में जाना है। और एडिशनल सेटिंग्स में जब जाएंगे तो यहाँ पे आपको मिल जाता है लैंग्वेज एंड इनपुट, तो आपको लैंग्वेज एंड इनपुट में जाना है। और यहाँ पे आपको मिल जाता है करेंट कीबोर्ड, तो इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ गूगल वॉइस टाइपिंग है और इसके नीचे आपको देखने को मिल जाता है मैनेज कीबोर्ड। तो मैनेज कीबोर्ड पे जाएंगे और यहाँ पे आप देख लेंगे कि जी बोर्ड यहाँ से आपकी ऑफ़ होगी, तो इसको आप ऑन कर देंगे। और ऑन करने के बाद आपको क्या करना है कि एक बार अपने मोबाइल को अपडेट कर लेना है। देखना है कि आपके मोबाइल में कोई अपडेट तो नहीं आया हुआ है। तो अपडेट करने के लिए चेक करने के लिए या करने के लिए आपको सेटिंग्स में चले जाना है। और सेटिंग्स में जब जाएंगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है अबाउट फ़ोन। तो अबाउट फ़ोन पे जैसे क्लिक करते हैं तो अबाउट फ़ोन पे क्लिक करते ही आपको यहाँ पे दिख जाता है MIUI वर्जन, MIUI ग्लोबल। तो इस पर आप क्लिक करेंगे तो देखेंगे कि कोई अपडेट तो नहीं आया हुआ है। अगर कोई अपडेट नहीं आया होगा तो अगर अपडेट आया हुआ तो इसे अपडेट कर देंगे। इसके बाद आपको क्या करना है कि अपने मोबाइल को एक बार रीस्टार्ट कर देना है। जैसे आप अपने मोबाइल को रीस्टार्ट करेंगे तो रीस्टार्ट करने के बाद आपका जो जी बोर्ड है और वो भी प्रॉपर तरीके से अपडेट हो जाता है। और आपका मोबाइल में जो भी आपका टाइपिंग प्रॉब्लम है वो सही हो जाता है। जैसे कि अभी देख सकते हैं हमारी यहाँ पे कीबोर्ड प्रॉपर तरीके से और अच्छे तरीके से आ रहा है। इसके बाद कोई भी इशू देखने को नहीं मिलेगा। तो अगर यहाँ पे वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ताकि इस तरह की और भी वीडियोज़ हम आप लोगों के लिए लेकर आते रहें। तो गाइज़, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गाइज़ बाय बाय, टेक केयर।